हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके ही चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जिस दवाई से हम आपको रूबरू करवाना चाहते हैं, जिस दवाई की पूरी जानकारी आपके साथ शेयर करना चाहते हैं, उसका नाम है एस्कोरिल एलएस ड्रॉप। फ्रेंड्स, छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों में जिनकी उम्र 3 माह से लेकर साल भर तक की है, मौसम की वजह से या किसी कारणवश या ज़्यादा दूध पीने की वजह से, क्योंकि छोटे बच्चे जो हैं वो दूध ही पीते हैं। जिस तरीके से बड़े लोग वह फूड या वैरायटी लेते हैं वो कम ले पाते हैं। वो जनरली उनका जो भोजन रहता है वो दूध ही रहता है, और दूध जो है बच्चों में कफ बनाने का एक बहुत ही बड़ा कारण है। फ्रेंड्स, बहुत छोटे जो बच्चे रहते हैं उन लोगों में कफ की शिकायत बहुत ज़्यादा हो जाती है। बहुत ही जल्दी ही उनको सर्दी जुकाम हो जाता है। उसका एक रीज़न हमारी जो माताएं बहनें जो पानी के अंदर काम कर रही हैं, जो बर्तनों का घर के बर्तन धोना, कपड़े धोना, पानी का जो काम करती हैं, ठंडाई वाले जो काम करती हैं, उसके बाद वो अपने बच्चों को जब फीड कराती हैं, इसके कारण भी बहुत से छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम, कंजेशन, कफ या बलगम या छाती से घड़घड़ाहट की, सांस लेने में जब घरघराहट की आवाज़ आती है, ये सब शिकायतें आती हैं। फ्रेंड्स, तो आज का ये जो प्रोडक्ट है एस्कोरिल एलएस ड्रॉप, वो इसी तरह की सारी समस्याओं को दूर करने के लिए बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। फ्रेंड्स, ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल का एक बहुत ही ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड का ज़बरदस्त प्रोडक्ट, जिसके अंदर लिवोसाल्बुटामॉल सल्फेट लिया गया है, साथ ही साथ एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड लिया गया है, साथ ही साथ गुफेंसिल लिया गया है। फ्रेंड्स, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड जो है वो मुकोलाइटिक होता है। फेफड़ों या लंग्स के अंदर, फेफड़ों के अंदर जो बलगम कफ जो भी जकड़ लेता है फेफड़े को, उसको उस कफ को लूज़ करता है, उसको मेल्ट करने की प्रोसेस को रेडी करता है। फ्रेंड्स, गाढ़े कफ या बलगम को लिक्विडी बना के वो फेफड़ों को कफ से निजात दिलाता है। फ्रेंड्स, साथ ही साथ गुफेंसिल लिया गया है, जो श्वास नली के अंदर, बच्चे की जो श्वास नली है उसके अंदर यदि कोई कफ वगैरह जमा हो उसको गलाने का काम करता है। साथ ही साथ लिवोसाल्बुटामॉल सल्फेट लिया गया है, जो अस्थमा के ऊपर काम करता है, जो क्रोनिक पल्मोनरी डिजीज़ के ऊपर बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। तो फ्रेंड्स, छोटे बच्चों में जनरली देखा गया है ज़्यादा फीडिंग कर लेने की वजह से या ज़्यादा दूध ही दूध पर रहने की वजह से उनके अंदर, उनकी छाती से एक अजीब सी घरघराहट की आवाज़ आती है। उनकी छाती पे, उनके छाती में, फेफड़ों के ऊपर पूरी तरीके से कफ इकट्ठा होने लगता है। उसको गलाने के लिए, पल्मोनरी डिजीज़ ना हो उस पर कंट्रोल करने के लिए, उस कफ को मेल्ट करके या तो बच्चों की पॉटी के थ्रू बाहर निकल जाए या सर्दी जुकाम होकर नाक या मुंह के थ्रू वो बाहर आ जाए। तो फ्रेंड्स, 15 ml का ये ड्रॉप ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल का लगभग 72 रुपये MRP में आपको आपके नियरेस्ट सभी मेडिकल स्टोर्स पर बड़ी आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। फ्रेंड्स, बात करेंगे इसके डोजेस की। तो फ्रेंड्स, यदि बच्चा 3 माह से लेकर साल भर का है तभी हमें अपने बच्चों को ये ड्रॉप यूज़ करना है। फ्रेंड्स, 3 माह से लेकर 6 माह तक के बच्चों को आप लगभग 0.5 ml ड्रॉप, लगभग 0.5 ml का ड्रॉप, ये जो ड्रॉप है 0.5 ml का या आधा ड्रॉप भरकर आप अपने बच्चों को दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। फ्रेंड्स, 2 से 3 बार देने का मतलब ये है कि हर 6 घंटे के अंतराल में, लगभग 6 घंटे के अंतराल में आप अपने बच्चे को या तो फीडिंग करवाने के बाद या फिर यदि वो भोजन करता है तो कुछ खिलाने के बाद ही इस दवाई का उपयोग करेंगे। फ्रेंड्स, यदि बच्चा 6 माह से साल भर के बीच का है तो आप लगभग 1 ml का पूरा ड्रॉप भरकर बच्चे को दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। यहाँ पर भी आपको बच्चे को कुछ ना कुछ खिलाने के बाद
या फीडिंग करता है तो फीडिंग के बाद ही दवाई का सेवन करवाना है। भूखे पेट आप दवाई का बच्चों को सेवन ना करवाएं। फ्रेंड्स, एक बहुत ही बढ़िया मुकोलाइटिक, एक्सपेक्टोरेंट और पल्मोनरी डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही बढ़िया ड्रॉप है। छोटे बच्चों में होने वाली सर्दी, जुकाम, खांसी, सांस लेने में या छाती से घरघराहट की आवाज़ आना, इन सभी के ऊपर बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। फ्रेंड्स, आई होप मेरे इस वीडियो से मेरे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले, यही मेरा उद्देश्य रहता है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करते चलिए, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता रहे और हम इसी तरह के नए नए वीडियोस आपके समक्ष लाते रहें। धन्यवाद।